नमस्ते क्यूरियस माइंड्स, एक और दिमाग हिला देने वाले फैक्ट के लिए तैयार हैं? चलो शुरू करते हैं। क्या आप जानते हैं कि लाइटनिंग का एक बोल्ट सन की सरफेस से 5 गुना ज्यादा गर्म होता है? बिल्कुल सही। बिजली 30,000 केल्विन के टेम्परेचर तक पहुंच सकती है, जबकि सन की सरफेस लगभग 6,000 केल्विन ही होती है। और सुनो, एक और भी ज्यादा अजीब बात, हर सेकंड अर्थ पर लगभग 100 लाइटनिंग कहीं ना कहीं गिरती है। मतलब हर दिन 8 मिलियन से ज्यादा। कुदरत सचमुच लाइटनिंग जैसी है। और भी ऐसे मजेदार फैक्ट्स के लिए लाइक बटन दबाएं, इस वीडियो को शेयर करें और ट्रूथ टैब को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगली बार।